तो इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने लगा हूँ इस हेलीकॉप्टर को। ये हेलीकॉप्टर बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा है। देखें आप इसे, खूबसूरत है। इससे बच्चे बहुत ज़्यादा खेलते हैं, अट्रैक्ट भी होते हैं। इसे अब मैं खोलने लगा हूँ। तो ये देखें, ये हमारा हेलीकॉप्टर है। इसका ये प्रोपेलर है, ये घूमता भी है, और ये दो व्हील हैं जिससे ये नीचे चलता है, और ये एक व्हील भी है। ये देखें, अगर इससे इस रस्सी को हम खींचते हैं तो ये देखें, ऊपर से फ़ैन भी चलता है, अंदर से लाइटें भी चलती हैं, और यहाँ से व्हील भी चलता है। तो कैसा लगे हेलीकॉप्टर, कमेंट्स में मुझे बताना। अल्लाह हाफिज़।